दाऊद के जंगल में जब आम पकते हैं तो पूरा गांव खुशबू से भर जाता है। छोटा अर्जुन हर साल अपने दादा के साथ आम तोड़ने जाता है और उसकी छोटी बहन मीरा बस आम पकड़ने का इंतजार करती रहती है। दादा कहते हैं, ये आम सिर्फ फल नहीं, हमारे जंगल का आशीर्वाद है। हर आम के साथ बचपन की एक मीठी याद भी घर जाती है। दाऊद के जंगल में आम सिर्फ खाए नहीं जाते, उन्हें साथ मिलकर जिया जाता है।